अगर आप भी फेसबुक पर वीडियो अपलोड करने के लिए जो है शॉर्ट वीडियो कॉमेडी वीडियो अपलोड करने के लिए जो है बीएन एप्लीकेशन के यूज करते हैं और उसके साथ साथ जो है जो आप कॉमेडी शॉर्ट जो साउंड इफेक्ट होता है उसको डाउनलोड कैसे किया जाए। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि आप जो कॉमेडी साउंड इफेक्ट जो डाउनलोड करते हैं उसको डाउनलोड कैसे किया जाता है और कहां से उसको डाउनलोड करेंगे और जो है बीएन एप्लीकेशन में कैसे उसका यूज किया जाता है। तो दोस्तों पूरा ट्यूटोरियल जानने के लिए जो है वीडियो के लास्ट तक बने रहें। चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए उसके लिए जो है सबसे पहले जो है आपको करना क्या है, यहाँ पर जो है आपका प्ले स्टोर दिया होगा, आपको अपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। जैसे कि यहाँ पर मेरे पास प्ले स्टोर है, मैं प्ले स्टोर को ओपन कर ले रहा हूँ। ओपन करने के बाद जो है यहाँ पर सर्च बार का आइकन दिख रहा है, सर्च बार में जो है क्लिक कर देना है और यहाँ पर जो है ऊपर में सर्च में जो है आपको लिखना है निगेरिया कॉमेडी साउंड। यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ निगेरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। ये अगर आपको जो है यहाँ पर लिख देना है और इस एप्लीकेशन को जो है आपको डाउनलोड कर लेना है। जैसे यहाँ पर मैं इंस्टॉल किया हूँ तो मैं जो है यहाँ पर ओपन करके दिखा रहा हूँ। देखिए ओपन हो रहा है। ठीक, आपको भी जो है डाउनलोड कर लेना है और जो है इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ पर मैं इंस्टॉल कर ले रहा हूँ। यहाँ पर जैसे मैं प्ले कर रहा हूँ, ये देखिए ये साउंड आ रहा है, इसको भी चालू करना है। ये जितने भी इफेक्ट वगैरह हैं जो आप कॉमेडी वगैरह में लगाते हैं, ये सभी इफेक्ट जो है आप यहाँ से जो है डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए सभी ये चीज़ हो गया, यहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए। ठीक, यहाँ से भी जो है आपको जो है डाउनलोड करना है। ये सब डाउनलोड जो हो जा रहा है, डाउनलोड सक्सेसफुल। ठीक, देख सकते हैं ये सभी जो 2 सेकंड नहीं लग रहा है डाउनलोड होने में। ये सभी इफेक्ट को जो है साउंड इफेक्ट को जो है आपको डाउनलोड कर लेना है। इसके बाद जो यहाँ से बैक कर देना है। अब देखिए यहाँ से जो है पूरा कट कर देना है। आपको जो है यहाँ से आपको जो है आगे खिसकाना है। हर किसी के मोबाइल में जो है फाइल मैनेजर का ऑप्शन दिया रहता है। यहाँ पर मेरे मोबाइल में जो है फाइल मैनेजर का ऑप्शन दिया है। यहाँ पर फाइल मैनेजर में जाना है और यहाँ पर सी आल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सी आल में क्लिक करना है। ये देखिए यहाँ पर देखिए यहाँ पर मैं चार में साउंड को मैं कॉमेडी साउंड को मैं डाउनलोड किया था। यहाँ पर चारों जो है यहाँ पर डाउनलोड होके दिखा दे रहा है। यहाँ पर जैसे मैं इसको चालू करता हूँ, ये देखिए ये साउंड इफेक्ट जो है आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए ये साउंड इफेक्ट जो है मेरा जो डाउनलोड हो गया है। और इसी इफेक्ट को जो है अगर आपको जो है अपने कॉमेडी शॉर्ट में लगाना है, जो आप जो है एडिटिंग कर रहे हैं, यहाँ पर मैं आपको जो है बीएन एप्लीकेशन में ले जा रहा हूँ। देखिए मेरे पास बीएन एप्लीकेशन को मैं ओपन कर ले रहा हूँ। ठीक, इसके बाद जो है मैं एक वीडियो में एडिट कर रहा था, मैं इसी वीडियो में जो है आपको समझा दे रहा हूँ। ठीक, ये देखिए ये जो म्यूजिक दिख रहा है, जैसे मान लीजिए म्यूजिक में जो है मैं यहाँ से लगा लिया हूँ। इसी म्यूजिक को लगाना है, जैसे मैं यहाँ पर चालू करके दिखा रहा हूँ। ये देखिए अब वीडियो जो है चालू हो रहा है मेरा। अब देखिए वीडियो जो है चालू हो गया। अब वीडियो पूरा देखिए आप इस तरीके से जो है जो भी आप साउंड इफेक्ट लगाते हैं, आप जो है इसी साउंड इफेक्ट को आपको लगाना है। तो ये जो है म्यूजिक वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर जो है आपको क्लिक करना है। इसके बाद जो म्यूजिक में जाना है, यहाँ पर जो है माई म्यूजिक का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, माई म्यूजिक में जाना है। इसके बाद जो माई म्यूजिक लाइब्रेरी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर चले जाना है। यहाँ पर जितने भी म्यूजिक दिखाई दे रहे हैं वो सभी म्यूजिक जो है यहाँ पर जो है ट्रांसफ़र हो जाएंगे। इसी म्यूजिक का यूज जो है आपको उस पर कर लेना है। तो ये चीज़ जो है आप आसानी से जो है कर सकते हैं और अपने बीएन एप्लीकेशन में जो भी एडिटिंग वगैरह है आप आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।